एक घमंडी लड़का था जो हमेशा अपने पैसों और शान पर घमंड करता था। वह सबको नीचा दिखाता और सोचता था कि उससे बेहतर कोई नहीं। एक दिन उसका सब कुछ चला गया, पैसा, दोस्त और इज्जत। तब उसे समझ आया कि घमंड टिकता नहीं। उसने अपनी गलती मानी, सबसे माफी मांगी और विनम्र इंसान बन गया। फिर सबने उसे फिर से अपना लिया। यही घमंड का अंजाम होता है।